गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज मॉर्निंग हो चुकी है और हम निकलने वाले हैं अपने सफ़र पे। तो चलिए आज कार से चलते हैं और व्लॉगिंग का स्टार्ट करते हैं। आज मुझे अपने बच्चे के स्कूल भी जाना है, पीटीएम पेरेंट टीचर मीटिंग है। तो वहाँ से होते हुए मैं ऑफिस जाऊँगा और आपको कुछ हसीन नज़ारों से रूबरू कराऊँगा। बने रहिए मेरे साथ। मैं हूँ शाहिद और आप देख रहे हैं MD10। फाइनली अब हम अपने कार के अंदर आ चुके हैं और मैं चल रहा हूँ अपने बच्चे के स्कूल ताकि पेरेंट टीचर मीटिंग अटेंड कर सकूँ। उसके बाद ऑफिस, और हो सकता है कुछ नज़ारे भी आपको देखने को मिले रास्ते में। तो चलिए शुरू करते हैं। जब भी आप ड्राइव कर रहे हैं तो सीट बेल्ट का इस्तेमाल करें। इससे आपकी सिक्योरिटी, आपके साथ जो लोग रहते हैं उनकी सिक्योरिटी बनी रहती है। नहीं तो अगर गाड़ी कहीं एक्सीडेंट करती है या लड़ती है तो आप सीधे आगे की तरफ जाते हैं और जितना एक्सीडेंट से नहीं उससे ज़्यादा आपको झटका लगने या आगे जाने से चोट लग जाती है। स्टार्टिंग में तो मैं गाड़ी बहुत डर डर के चला रहा था, लेकिन अब कॉन्फिडेंस आ गया। मैं अकेले ही लेके ड्राइव कर लेता हूँ और अकेले ड्राइव करने से मुझे लगता है ज़्यादा कॉन्फिडेंस आता है, क्योंकि जब तक आप किसी के साथ रहते हैं तो ऐसा लगता है कि हाँ वो जैसे जैसे कर वैसे वैसे हम करते रहते हैं। लेकिन जब आप अकेले ड्राइव करते हैं तो आपको खुद अपना दिमाग लगाना रहता है। हम पिपराइच से गोरखपुर की तरफ चल रहे हैं। एकदम क्या पिपराइच में ही है। यहाँ भी कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, इसलिए थोड़ा सा ट्रैफिक मॉर्निंग में भी ज़्यादा मिल रहा है। तो अभी हम पिपराइच टू गोरखपुर रोड पे हैं और इससे पहले भी मैं आपको ये चीज़ दिखा चुका हूँ, लेकिन आज थोड़ा सा मामला अलग है। रोज़ मैं आपको बाइक पे दिखाता था, आज यही चीज़ मैं कार में दिखा रहा हूँ। और बस 2 किलोमीटर की दूरी पे मेरे बच्चे का स्कूल है और वहाँ पेरेंट टीचर मीटिंग अटेंड करते हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम।
आप मुझे कमेंट करके ये बता सकते हैं कि ज़्यादा क्लियरिटी पिक्चर की आपके इस कैमरे से मतलब कार के अंदर आ रही है या फिर जब मैं बाइक पे रहता हूँ तब आ रही है वीडियो क्लियरिटी, वॉइस क्लियरिटी भी आप बता सकते हैं। फाइनली हम पहुंच चुके हैं अपने बच्चे के स्कूल। चलते हैं बाहर, देखते हैं क्या हो रहा है। डन, और अब चलते हैं ऑफिस। ऑफिस में अभी हमारे है टाइम, तो इसी बीच आपसे कुछ बातें कर लेंगे।